اللهم صل على سيدنا محمد نور الانوار وسر الاسرار وسيد الابرار. اس کو پڑھنے کے بہت فائدے ہیں اور ثواب ہے. میں جو یہ وقت اس پہ دیتی ہوں کیا وہ بہتر نہیں ہے کہ میں کچھ فضول یو نو آج کل کی جنریشن ٹی وی پہ موویز وغیرہ نیٹ فلکس پہ رہتے ہیں, اس سے اچھا تو آپ کی کوئی ہابی ہے, آپ آرٹ پہ دے, آپ اسپورٹس پہ دے, آپ کوئی اور چیز کرے. میرے ارد گرد اس طرح کی پینٹنگز دیکھ کے یا میرے ہاتھ میں جو یہ برش ہے یہ دیکھ کے شاید آپ یہ تصور کر رہے ہیں کہ کیلیگرافی کی اور آ گئی, ایسا کچھ نہیں ہے. تو پھر ہم آئے کہاں ہیں اور ہم آج آپ کی ملاقات کن سے کرانے جا رہے ہیں؟ آپ ہیں سائقہ رشید. سائقہ رشید یوں تو پیشے سے اسسٹنٹ انجینئر ہیں پی ڈی ڈی ڈپارٹمنٹ میں, لیکن ساتھ میں اپنے پیشن کو بھی فالو کر رہی ہیں کیا؟ میرے خیال سے ایک اسسٹنٹ انجینئر اپنا ڈریم فالو کر رہی ہے, اپنا خواب پورا کر رہی ہے جو وہ تب دیکھتی تھی جب وہ بہت چھوٹی تھی, اور ڈیو ٹو سم ریزن شاید وہ خواب پورے نہیں کر پائی. بٹ اللہ کا شکر میں مانوں کہ اتنے ٹائم کے بعد بھی میں نے ہمت نہیں ہاری اور اپنے اس خواب کے پیچھے میں ابھی بھی بھاگ رہی ہوں. ایسے ہوتے ہیں جنہیں زندگی میں کیا کر رہے ہیں ان کے ذہن میں وہ خاکہ پہلے ہی بنا ہوتا ہے, وہ ایک اسکیچ پہلے ہی بنا ہوتا ہے, اس میں پھر وہ رنگ بھرنے کا کام کرتے ہیں. بالکل. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو بڑے بے ترتیب سے گھومتے پھرتے رہتے ہیں, جیسے کہ میں معلوم نہیں ہوتا ہے کہ کہاں جانا ہے, کون سی ڈگر ہے. آپ کے ساتھ کیسا معاملہ پیش آیا؟ میں ہمیشہ سے آرٹ کی طرف میرا رجوع تھا, میں ہمیشہ سے اپنا وقت اس کو دینا چاہتی تھی. جب چھوٹے ہوتے ہو تب آپ کا زیادہ پیرنٹس کا فوکس پڑھائی پہ ہوتا ہے, اور یہاں اتنا اسکوپ بھی نہیں تھا اس ٹائم پہ کشمیر میں. شاید ایک سکون کی تلاش میں تھی میں کچھ عرصے سے, جس سکون نے مجھے یہاں تک پہنچا دیا. میری اسکولنگ کیسٹ والڈن سے ہوئی ہے, اٹس اے پبلک اسکول. آئی ڈیڈ مائی انجینئرنگ فرام بینت کالج آف انجینئرنگ, دیٹ از ان گرداسپور. تو وہاں پر بھی ہمارے فیسٹ ہوا کرتے تھے, اور آئی یوز ٹو پارٹیسپیٹ. وہاں میں مہندی کمپٹیشنس میں پارٹیسپیٹ کرتی تھی, آرٹ کے ریلیٹڈ بھی کچھ. جیسے ایک آدھ بار میں نے سینری کشمیر کو پورٹری کر کے ایک وال پہ بنایا تھا ہم نے, شاید کووڈ میں سب کو ٹائم تھا آنیسٹلی, بٹ آئی ڈونٹ وانٹ ٹو سے دیٹ واز دا ریزن. بٹ اس ٹائم میں میں نے اسٹارٹ کیا, آئی اسٹارٹڈ ڈوئنگ اٹ لٹل بٹ. زیادہ نہیں ٹائم دے پاتی تھی کیونکہ میرے بچے چھوٹے تھے اس وقت. جب میں نے اپنے گھر میں شفٹ کیا تو میرے ذہن میں تھا کہ میں یہاں پر ہر وال پہ اپنی بنائی ہوئی پینٹنگس رکھوں گی, اور خاص طور پہ کیلیگرافی, خاص طور پہ قرآنک ورسز. اور مجھے ذہن میں ہمیشہ تھا کہ اس سے میرے گھر میں بلیسنگس آئیں گی. دیٹ واز دا اسٹارٹ. مگر سیکھے بغیر تو یہ ممکن ہے نہیں نا؟ نہیں, آپ دیکھ سکتے ہیں آئی ایم اے سیلف ٹاٹ آرٹسٹ, میں نے کہیں پر کورس نہیں کیا, اسی لیے کہیں نہ کہیں میری کیلیگرافی اتنی ٹریڈیشنل نہیں ہے. جو اوپر ہے یہ میں سب سے پہلے بنائی تھی, دس از دا فرسٹ ون. جی, اس کے بعد یہ والی. اچھا, اللہ اور محمد. یہ جب میں نے بنائی تھی یہاں پر میں نے لگائی, اس کے ریلیٹڈ میں آپ کو بولوں گی. میرے خیال سے شفٹ کیے ہوئے کچھ ہی وقت ہوا تھا مجھے یہاں پر, تو تھوڑا سا وہ خاموشی محسوس ہوتی تھی مجھے, تو آئی یوز ٹو فیل کنیکٹیڈ ود اٹ. مجھے لگتا تھا ہاں اللہ تعالیٰ مجھے دیکھ رہا ہے. آپ کی جو کنیکٹیوٹی ہوتی ہے دیٹ بیکم اسٹرانگ, یہ میرا ماننا ہے, یہ میں نے محسوس کیا ہوا ہے. ڈسٹرکٹ لیول ٹیبل ٹینس پلیئر رہ چکی ہوں. میں نے اپنی انجینئرنگ کمپلیٹ کرنے کے بعد آئی
स्टार्टेड डूइंग एमबीए जो मैंने इस्लामिया कॉलेज से किया था 2009 में मेरी जॉब लग गई थी. देन आई गॉट मैरिड इन 2011 राइट 2011. फिर उसके बाद आपको पता ही है शादी होती है तो आपकी पूरी लाइफ चेंज हो जाती है, जिम्मेदारियां बढ़ती है, आपका वो बचपना खत्म हो जाता है, आपको रियलिटी चेक मिलता है एंड यू अल्टीमेटली बिकम मैच्योर आफ्टर मैरिज. आपको पता चलता है जिंदगी में क्या चीजें जरूरी है. तो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज को मैंने अहमियत दी, अपने बच्चों को मैंने अहमियत दी. अल्हम्दुलिल्लाह आई हैव टू किड्स. तो जब मुझे अब लगा कि नहीं अब मैं थोड़ा अपने ख्वाबों को भी पूरा कर सकती हूँ तो मैंने अपने ख्वाबों को भी अहमियत दी. अगर मैं कैलीग्राफी कर रही हूँ, क्योंकि मैं मोस्टली कैलीग्राफी और एब्स्ट्रैक्ट आर्ट का फ्यूजन करती हूँ, मेरे जहन में दो चीज़ें होती है. एक जो आयत मैं लिख रही हूँ इसका बैकग्राउंड, इसका मतलब, यू नो आई फील दैट उसको किस तरीके से मैं उस पर उतार सकती हूँ. फिर मैं कलर कॉम्बिनेशंस को जहन में रखती हूँ कि इसके साथ क्या कलर कॉम्बिनेशन अच्छा लगेगा. मैं उसको ट्रेडिशनल वे में नहीं, मैं उसको और ज़्यादा खूबसूरती से देखना चाहती हूँ. okay. ये मेरी वीकनेस है. हर एक शख्स के पास अलग अलग मौजू के तहत उसके पीछे पोशीदा अपना अपना एक परसेप्शन होता है किसी चीज़ के रिलेटेड. मैं जिंदगी को कैसे देखती हूँ वो मेरा अपना परसेप्शन है. राइट. आप जिंदगी को कैसे देखती हैं वो आपका अपना. मेरी लाइफ में एक स्टेज था जब इट्स अ फैक्ट, जब मुझे कुछ चाहिए होता था ना मैं बड़ी जदोजहद करती थी, मुझे ये चाहिए. वो छोटा बच्चा नहीं होता है, वो जिद करता है मुझे ये चाहिए, वैसा ही काइंड ऑफ एटीट्यूड मेरी लाइफ में था. फिर लाइफ बदल दी गई, मुश्किलात देखी मैंने और उन मुश्किलातों में मुझे एक चीज़ समझ आई कि इंसान जितना अल्लाह पे मतलब यकीन रखता है, ये मैंने पर्सनली बहुत एक्सपीरियंस किया है. मैं अब वो करती हूँ, मैं अल्लाह ताला से कहती हूँ जो आपके हिसाब से मेरे लिए अच्छा है मुझे प्लीज़ वही दे. मैं जो ये वक्त इस पर देती हूँ क्या वो बेहतर नहीं है कि मैं कुछ फजूल, यू नो आजकल की जनरेशन टीवी पे मूवीज़ वगैरह नेटफ्लिक्स पे रहते हैं, उससे अच्छा तो आपकी कोई हॉबी है, आप आर्ट पे दे, आप स्पोर्ट्स पे दे, आप कोई और चीज करे. जी, आर्ट आपके लिए क्या मायने रखता है और आपकी क्या डेफिनेशन है आर्ट के रिलेटेड? एक मील होती है ना इंसान की, इसके बगैर जिंदा नहीं रह सकता. मैं मेरी वो स्टेज आ गई है कि मुझे अगर कोई बोलता है बस अब बहुत, अब तुमने बहुत कर लिया, अब इसके आगे क्या, मैं उनको यही बोलती हूँ मैं स्टॉप नहीं कर सकती हूँ. मैं स्टॉप करूंगी कुछ दिन तो मुझे वो बेचैनी सी महसूस होती है. आई फील वो वाइड एक महसूस करती हूँ मैं, मेरी लाइफ में कुछ मिसिंग है. इतनी मैं इसके साथ अटैच हो चुकी हूँ और इतना मुझे इसमें सुकून मिलता है. आप काम भी संभाल रही हैं लेकिन साथ में आप एक माँ भी हैं. बिल्कुल. आप एक बीवी भी हैं और यहाँ आप अपना पैशन भी फॉलो कर रही हैं. कई सारी जिम्मेदारियाँ हैं ना, तो कैसे आप वक्त दे पाती हैं इस पर्टिकुलर आर्ट फॉर्म को? आपको प्रॉपर इसको अपने टाइम के हिसाब से, मुझे लगता है टाइम मैनेजमेंट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. इसके लिए मैंने कुछ वक्त रखा होता है जो मैं उस वक्त अपने आर्ट को दे देती हूँ. कभी ज़रूरी है, हो सकता है कभी मुझे टाइम ज़्यादा ना मिले तो इट्स ओके, बट मैं स्टॉप नहीं करती हूँ और मुझे लगता है जब मैं खुश हूँ तो तब मेरी फैमिली खुश है. फॉर इंस्टेंस अभी मैं कुछ सोच रही हूँ, मेरे जहन में एक ख्याल आया, मुमकिन है कि ये ख्याल कल को तब्दील हो जाए, चेंज हो जाए, क्योंकि ये शुन सो चीज़ के यूजन कंस्टेंट रोज अति यह है कि चेंज तो गसत वन जन सोच मैं कह चीज़ वनकनस वन चस बस सोचान कि बहस बना भी है. कल को आपका ये ख्याल चेंज हुआ, आपने लेकिन यहाँ से ड्रॉ कर लिया है, पेंट बना लिया है, रंग भर लिए हैं, क्या करेंगी? मैं चेंज कर लूँगी. कैसे? उसी पर? हाँ, मैं स्पेसिफिक नहीं हूँ. ओके. okay. मैं वो नहीं हूँ कि ये करना है तो ये ऐसे ही करना है. नहीं, मैं चेंज कर लूँगी. मुझे जिस वक्त जो सही लगेगा मैं वो करूँगी. अजमेर शरीफ हुई थी. अच्छा. तो वहाँ जाने से पहले मेरे पेरेंट्स दे वर ऑलवेज सपोर्टिव, आई वोंट से दे वर नॉट सपोर्टिव, बट कभी कभी उनको लगता था पता नहीं अपना वक्त तो नहीं ज़ाया कर रही है, क्या कर रही है.
तो पापा मेरे साथ आए क्योंकि अजमेर शरीफ का बुलावा भी था, तो उन्होंने सोचा ठीक है, मेरे बच्चों के एग्जाम्स वगैरह थे, उनको मैं डिस्टर्ब नहीं करना चाहती थी। ऑलमोस्ट वहाँ 23-25 आर्टिस्ट थे और काफ़ी सालों से वो उस एग्जीबिशन में पार्टिसिपेट भी करते हैं। प्रॉपर वॉल्स होती है जो असाइन होती है, उनके कुछ ऐसे आर्टिस्ट है जो 10 साल से उन्हीं वॉल्स पे उन्होंने अपना आर्ट रखा है। तो जो वो खतात थे उन्होंने मेरे फादर से मिले, तो उन्होंने मेरे फादर को जब बोला कि आपकी बेटी का जो आर्ट का लेवल है, इट्स एन इंटरनेशनल लेवल आर्ट वर्क, तो दैट टाइम माई फादर वॉज वेरी हैप्पी। जो उसे 10 दिन और वहाँ सब कुछ देखा, बिकॉज ये 10 दिन का पूरा एग्जीबिशन था, फीडबैक पापा को इतना अच्छा मिला। And I remember at the end of the day, he was very happy and he told me, I was having a wrong misconception about this. I was like, कि शायद तुम थोड़ा वक्त ज़ाया तो नहीं कर रही हो, लेकिन अब उनको लगता नहीं मैंने वक्त बिल्कुल ज़ाया नहीं किया और मुझे he is pushing me कि आप अब दुबई जाओ। आपका जो घर है बहुत खूबसूरत लग रहा है, खुद डिजाइन किया? ऑफ कोर्स, आपको तो जो भी यहाँ आता है वो मुझसे यही पूछता है, हु इज द आर्किटेक्ट। एंड व्हेन आई टेल देम कि शुरू में जिन्होंने स्ट्रक्चर का डिजाइन दिया था जी, मैंने काफी चेंजेस की, फिर उन्होंने बोला नहीं, इनके साथ नहीं हो पाएगा हमारा। देन आई हैव डन इट एवरीथिंग ऑफ माय ओन, जो मेरी इमेजिनेशन थी मैंने वो सारी इमेजिनेशन, जैसे मैं कैनवस पे उतारती हूँ वही इमेजिनेशन मैंने इस घर पे भी उतारी। और मुझे हस्बैंड बोलते थे इधर पे क्या करना है, इसको बंद करना, क्लोज करना, तब समझ नहीं आया। मगर अल्टीमेटली अब वो मुझे कहते हैं कि तुमने इसको अपना आर्ट का मेन एरिया बना लिया। हम यूं कहें कि ये जो है ना, ये एरिया ये आपका एरिया है। हाँ, एंड आई कीप ऑन चेंजिंग दिस आल्सो। अच्छा, ये जो आपने बनाया है, इसके पीछे जो ये रंग है, इनका क्या मुद्दा और मकसद भी है कुछ? ये अलवाहिद, मैंने इसका टाइटल रखा है। मैं बेसिकली दिखाना चाहती थी इसमें कि जब एक इंसान, पहले तो अलवाहिद मीन्स अल्लाह एक है, उस पर यकीन रखता है, जब वो अपना कनेक्टिविटी उसके साथ बनाने की कोशिश करता है, किस कदर वो अंधेरे से रोशनी की तरफ आता है। कुन फयकुन, तो सूरह यासीन की लास्ट दो आयतें और पहली आयत मैंने इस पे लिखी है विद इट्स मीनिंग एंड विद एब्स्ट्रैक्ट वे ऑफ राइटिंग सूरह यासीन, जितना मैं इसको खूबसूरत बना सकती थी ये बहुत खूबसूरत सब है। और इसका मैंने बैकग्राउंड भी बहुत सटल ना, जो आंखों को अच्छा लगे। ये जो रंगों का इंतखाब है ना, ये किस तरह से आप ये मेरी इमेजिनेशन है, जब मैं करने लग जाती हूँ इट्स अ प्रोसेस। कभी खाली कोई दीवार दिखती है वो देखें, सफेद है ये, इसका मैंने प्लान करके ये जो सफेद दीवार है इसको, इस पर मैंने कुछ बनाना जरूर है। वो मेरी आप दीवार देख रहे हैं, इस पे मेरा प्लान है कि मैं खुद पेंट उठा के इस पे कैलीग्राफी करूंगी। दैट इज इन माय माइंड। ओके, कुछ डायरेक्ट इस पे, नो विद नो कैनवस, डायरेक्ट कुछ इस पे मैं लिखूंगी, ये मेरे जहन में है। और जो जो दीवारें बाकी कहीं कहीं खाली दिखेंगी, वहां भी आप इंशाल्लाह कुछ ना कुछ देखेंगे। कोई ऐसी जगह खाली नहीं छोड़ूंगी, ये वाला एरिया तो स्पेशली, बाकी तो मैं छोड़ सकती हूँ, बट दिस इज माय एरिया एंड यहाँ मेरा जो दिल करेगा मैं वो करूंगी। ऐसा कभी हुआ कि बनाना कुछ था और बन कुछ और गया? हाँ, एक पेंटिंग थी मेरी, दिस वन। ओके, दिस वन, हम इसको प्रेम में दिखाना चाहेंगे अपने नाज़रीन को, आइए। ओके, मेरे जहन में कुछ चल रहा था, मैं बनाऊं बनाऊं, बनाते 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 ये बन गया। अच्छा, इसमें मैंने बहुत स्ट्रगल किया है, गिव अप नहीं किया, छोड़ा नहीं, बट देन वो एक अच्छी सी थीम बनाने में कामयाब हो गई। अलिफ इज द वर्ड जिसे अल्लाह और कायनात इसी के इर्द-गिर्द घूम रही है, तो ये लोग किस तरीके से एक अल्लाह के 99 नेम्स पे यकीन रख रहे हैं, उसको होल्ड कर रहे हैं और वो एक समा क्रिएट किया है जिसमें वो इबादत में मशगूल है। कुछ लोग मुझे पोर्ट्रेट का बोलते थे, तो मैंने उनको बोला मैं शक्लें नहीं बनाती।